हेलो दोस्तों, आ चुके हैं और एक नए वीडियो के साथ, जिसमें कि मैं आप सबको इस आइसर ट्रैक्टर को बनाकर सिखाने वाला हूं। अगर आप लोगों को इस तरह का वीडियो देखने में इंटरेस्टेड हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें, ताकि मैं और वीडियो डालूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। दोस्तों, मैं इस वीडियो का नेक्स्ट पार्ट भी बनाने वाला हूं, जो कि इस ट्रैक्टर का ट्रॉली मेकिंग का वीडियो होने वाला है। तो उस वीडियो को देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखें। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं वीडियो के लास्ट में, तब तक आप देखते रहिए।
दोस्तों अगर आप लोगों को इस ट्रैक्टर मेकिंग का वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और नेक्स्ट वीडियो के लिए कमेंट ज़रूर करें। आप जो भी कमेंट करेंगे मैं उसके ऊपर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूँगा दोस्तों, इसलिए एक कमेंट ज़रूर करें।